हेलो गाइस एंड वेलकम टू आवर वीडियो लेक्चर सीरीज. सो वी आर गोइंग टू कंटिन्यू फ्रॉम वेयर वी लेफ्ट यस्टरडे. आई थिंक वी हैड कंप्लीटेड ऑल द एक्सपेरिमेंट्स ऑन डीएनए एज जेनेटिक मटेरियल. सो आवर नेक्स्ट पार्ट फॉर टुडे इज बेसिकली वी आर गोइंग टू लर्न अबाउट पैकेजिंग ऑफ डीएनए. ओके, सो द डीएनए व्हिच इज प्रेजेंट, वी हैव ऑलरेडी लर्नड अबाउट दिस. सो द लेंथ ऑफ द डीएनए, इफ यू सी अ यूकैरियोटिक सेल, ओके, and if you see the total length of the DNA, suppose if I am drawing the DNA like this, right, it is a double-stranded molecule. So now the total length of a DNA in a single cell, that is approximately 2.2 meters. Okay, so if you uncoil, if you open up the DNA, you know that DNA is coiled to form it or make it into a chromatin, and chromatin is further coiled to produce a chromosome. So if you uncoil the chromosome entirely, अगर आप पूरा chromosome खोल देते हो तो आपको DNA मिलेगा. And the length of that entire DNA in a single cell is 2.2 meters approximately. Now, your cell, it is having a nucleus, and inside the nucleus is present this DNA. Now, what is the diameter of this nucleus? The diameter of this nucleus is 10 raised to minus 6 meters. So, just imagine the diameter of the nucleus is this, and the DNA which you have to incorporate or fit inside the nucleus is this. Now, look at the difference. 2.2 meters ke cheez ko aapko 10 raised to minus 6 meters ke diameter wale cheez mein fit karna. So, if you think of it, it is impossible. But one way you can do this is by coiling. For example, if I have a thread, main ek knot bandh dun, the length will become shorter. I will keep on doing it, the length will become shorter, but the diameter will increase. So the same concept is used by the DNA. The DNA is coiling, or it is condensing. Okay? And as the DNA is condensed, the length becomes shorter, whereas the diameter increases. Are you understanding? ठीक है. So we have to basically study how DNA is packaged inside the cell. So we are going to study it in prokaryotic cell and we are going to study it in eukaryotic cell. This is our lecture for today. Okay, so let us start with that. So first of all, we are going to start with prokaryotic cell. Okay, everybody knows what a prokaryotic cell is. A prokaryotic cell is a very very primitive cell. Okay, so proper membrane based organelles are absent. Okay, best example of a prokaryotic cell is a bacterial cell. So a bacterial cell doesn't have organelles like endoplasmic reticulum, it might not have Golgi complex, chloroplast will be absent, mitochondria might be absent. There are very very few organelles which are not very well formed, ribosomes are present, nucleus is absent. So instead of nucleus, nucleoid is present. So now let us study the, what do you say, condensation or packaging of DNA inside a prokaryotic cell. Okay, now first of all, this is your bacterial cell. Now the approximate length of a bacterial cell, because I am taking a bacterial cell as the example of prokaryotic cell, that is why I am showing a bacterial cell. Now the length approximately is around 2 to 3 micrometer. Okay, this might be around 1 to 1.5 micrometers. So you get an idea how small the bacterial cell is. Abhi itne chote bacterial cell ke andar, you have to fit the DNA. Now, what is DNA? In a prokaryotic cell, DNA is also called as nucleoid. Do you remember this word? N-U-C-L-E-O-I-D. What is a nucleoid? A prokaryotic cell doesn't have a nucleus. A prokaryotic cell doesn't have a nuclear membrane. If I draw a regular cell, just think, this is your regular cell. Now, a regular eukaryotic cell will have a nuclear membrane. Inside the nuclear membrane will be nucleoplasm.
Inside the nucleoplasm will be nucleolus. All these things are present. So this is a well-formed nucleus. Prokaryotic cell doesn't have a well-formed nucleus. Instead, it has a very, very rudimentary or ill-formed nucleus called nucleoid. What is a nucleoid? Nucleoid is nothing but a circular DNA. So, if I want to show a nucleoid over here, I will show it like this. This structure is called as the nucleus of a prokaryotic cell, or it is also called as nucleoid. So there is no nuclear membrane, no nucleoplasm, you know about this. We are studying prokaryotic cell. Now, when you see this, you can make out that this is circular and it is highly coiled. It is not like this. Ye main aise nahi draw kar raha hu. This means that it is very, very linear. But this means that ये भी बहुत लंबा है लेकिन मैंने उसको कॉइल कर करके उसको पैक किया हुआ है. ओके, सो इन अ प्रोकैरियोटिक सेल इफ यू ओपन अप दिस डीएनए, द डीएनए इज वेरी वेरी सिमिलर टू अस. द डीएनए इन ह्यूमंस और मैमल्स इज अ डबल स्टैंडर्ड डीएनए. दिस इज डबल स्टैंडर्ड. दिस डीएनए इज ऑल्सो डबल स्टैंडर्ड, बट दिस इज सर्क्यूलर एंड इट इज कॉइल. आप समझ रहे हो, इसके ये दो एंड्स को अगर मैं इसके साथ कनेक्ट करके ऐसा सर्कल बनाता हूं और उसको और ज्यादा कॉइल करूंगा तब मुझे मिलेगा ये न्यूक्लियोइड. सो बेसिकली अ सिंगल सर्कुलर डीएनए विच इज हाईली कॉइल्ड इज कॉल्ड एज न्यूक्लियोइड. नाउ वी हैव टू सी हाउ दिस कॉइलिंग हैपेंस. ओके, नाउ फर्स्ट दिस न्यूक्लियोइड इफ आई ओपन अप. ओके, सो अगर मैं ऐसा पूरा लीनियर बना दू, आई विल डू वन थिंग, आई विल रब दिस सो दैट वी हैव द एंटायर बोर्ड विद अस, बिकॉज आई विल एक्सप्लेन दिस विद द हेल्प ऑफ अ डायग्राम. सो न्यूक्लियोइड क्या है वो आपको क्लियर है. इफ यू स्टिल डोंट रिमेम्बर वॉट अ न्यूक्लियोइड इज, रिफर टू ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सेल इन योर 11th स्टैंडर्ड बायोलॉजी बुक. ओके, एंड यू विल कम टू नो. ओके, इट इज अ सिंगल सर्क्यूलर हाईली कॉइल्ड डीएनए प्रेजेंट इन अ प्रोकैरियोटिक सेल. देयर इज नो न्यूक्लियस. Now, when I draw the DNA of a prokaryotic cell, okay, it is a double-stranded DNA, just like this. The total length of the nucleoid, okay, nucleoid का ऐसा circular है, लेकिन अगर मैं इसको पूरा open करके uncondense कर देता हूँ, तो ये जो मुझे मिलेगा, इसका total length है 1100 micrometers, 1100 micrometers. This is the length of the total DNA. Now, you need to fit this DNA. I will write down over here in bracket, bacterial DNA, so that you understand. This bacterial DNA, whose length, आपके बुक में वर्ड यूज किया है perimeter. Perimeter मतलब सब साइड के लेंथ को ऐड करोगे तो perimeter मिलेगा. So, this total length is also called as perimeter. It is 1100 micrometers. This bacterial DNA I have to fit inside a bacterial cell. अगर मैं realistically यहाँ पे bacterial cell निकालता हूँ, तो the bacterial cell is very, very small. And the length of the bacterial cell is, I told you, it is only 2 to 3 micrometer. Now, just imagine, this length is 2 to 3 micrometers, this must be hardly 1.5 micrometer, and you have to fit this long 1100 micrometer wala DNA inside here. So again, aapko kya karna padega? Isko coil karna padega. Now, how is this going to coil, that we have to learn. Theek hai? So abhi dekho. First step, ye main rub kar deta hu, main sirf comparison ke liye dikha raha hu, ye kitna chota hai, ye kitna bada hai, aapko isko iske andar dalna hai. Still, ye maine thoda bada nikala hai. Imagine karo, ye 1100 hai. अगर मुझे इसको 2 टू 3 माइक्रोमीटर दिखाना है तो प्रोबेबली ये इतना छोटा रहेगा. इतना बड़ा डीएनए मुझे इसके अंदर फिट करना है. नाउ द फर्स्ट थिंग विच हैपन्स इज दिस डीएनए विच इज लीनियर इट सर्क्यूलराइजेस. सर्क्यूलराइजेस मतलब क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा सर्क्यूलर. सर्क्यूलर मतलब क्या, बोथ द ओपन एंड्स विल कनेक्ट विथ ईच अदर. मतलब these two open ends and these two open ends will attach with each other and they will form a circle.
अभी आप पूछोगे कैसे, तो बहुत सिंपल है। अगर इधर ए है बेस तो इधर रहेगा टी, सो ए एंड टी आर कॉम्प्लीमेंटली, दे विल अटैच। इफ द बेस इज सी ओवर हियर, द बेस हियर विल बी जी, आई एम जस्ट गिविंग एन एग्जांपल, सो दे विल अटैच, ओके, एंड दे विल फॉर्म अ सर्कल, क्लियर। नाउ व्हेन द सर्कल इज फॉर्म्ड, ऑटोमेटिकली दिस विल बी कॉल्ड एज अ डायमीटर, ऑब्वियसली दिस डायमीटर विल बी लेस देन दिस। So when the circular DNA is formed, the diameter is approximately 350 micrometer. So देखो, from 1100 micrometer due to circularization, it has come down to 350 micrometers. First step. But still, आपको जो cell के अंदर डालना है उसका तो length है सिर्फ 2 to 3 micrometers. इसको और छोटा करना है. तो अभी मैं इसको ऐसे नहीं दिखाऊंगा double stranded, ठीक है? Now I will just show it like this. It is understood when I draw this कि मैं ये दिखा रहा हूं, मैं दो दो स्ट्रैंड आपको ऐसे फोल्डेड नहीं दिखाऊंगा, ओके। नाउ वॉट हैपन्स इज, सो आई विल चेंज द डायग्राम सो दैट यू डोंट गेट कंफ्यूज। दिस इज योर ओरिजिनल डीएनए विच इज लीनियर, विच इज 1100 माइक्रोमीटर। दिस गेट्स सर्क्यूलराइज्ड and after circularization the diameter is 350 micrometers. Now what is the next step? You still need to condense it because aapko 2 to 3 micrometers ke andar usko fit karna hai. The next step is there will be loops formed over here. Ye jo hai iske andar aur loops form honge. So the structure will become something like this. Do you get this? Even this is forming loops, this is also folding, and each loop, this is one loop, okay, so this is called as a loop, or it is also called as a domain. And in one nucleus, how many loops are present? 40 to 50. Now I cannot draw 40 to 50 loops over here, so I have just shown 6 loops. But how many loops are formed in one nucleoid? Approximately 40 to 50. So loop करने से क्या होगा? और folding बढ़ेगा, length और कम होगा, इसका diameter और छोटा हो जाएगा, this diameter will be approximately 30 micrometer. Are you understanding? I am continuously folding. Now, when these loops are formed, to make sure that the loops do not open up. अभी ये लूप फॉर्म हो रहे हैं लेकिन ये लूप खुल भी सकता है, तो देर आर स्ट्रक्चर प्रेजेंट विच कीप द लूप्स कनेक्टेड। दीज स्ट्रक्चर विच आई हैव ड्रॉन, आई विल ड्रॉ विद अ डिफरेंट पेन। सो ये जो रेड कलर से मैं मार्क कर रहा हूं, दीज रेड एरियाज आर कॉल्ड एज आरएनए कनेक्टर्स। सो व्हाट हैपेंस इज देर आर स्मॉल सीक्वेंसेस ऑफ आरएनए which connect the loop so that the loops do not open. Loop open हो जाएंगे तो वापस उसका diameter बढ़ जाएगा। आपको समझ रहे हैं, हम लोग condensation कर रहे हैं, folding चालू कर रहे हैं, पहले linear का DNA, फिर circularize किया, दोनों ends को attach किया, diameter अपने आप कम हो गया, फिर इसको और हम लोग ने condense किया, coil किया, condensation and coiling is the same thing. Then we got these domains or loops. How many loops present in one nucleoid? Approximately 40 to 50. This is given in the textbook. Each loop is connected by what? RNA connectors. These are RNA sequences. They will keep the loops together. Now, still the diameter is much more than the cell. The cell is 2 to 3 micrometers. Abhi aapne 30 micrometer tak laya. You still need to reduce it. So now there will be more coiling. Now what will happen is, this entire loop ke upar aur loops form honge. Just see how much looping is happening. So now see, this diagram will be, how should I draw this diagram? Dekho abhi. These are your original loops. These are your loops or domains. Okay. These are your RNA connectors. And now on top of these loops, there will be more loops. Are you understanding? Can you see how complex this structure is? I hope this is visible in the video. If the diagram is small because I need to show that the diameter is reducing. So there are further loops formed on each loop. And this is also called as supercoiling. Supercoiling matlab loop ke upar aur loops form ho rahe.
अब समझ रहे हो. एंड नाउ द एंटायर डायमीटर ऑफ दिस स्ट्रक्चर इज 2 माइक्रोमीटर, जो आपको चाहिए. अभी ये आप सेल के अंदर डाल सकते हो, आपका जो 2 to 3 माइक्रोमीटर लेंथ का सेल है उसके अंदर अभी आप ये हाईली कॉइल डीएनए डाल सकते हो. सो इज दिस क्लियर? व्हाट इज इंपॉर्टेंट आर दिस वैल्यूज. द डायग्राम्स आर सेल्फ एक्सप्लेनेटरी. सो अर्लियर ओरिजिनल व्हाट इज प्रेजेंट, ओरिजिनली योर बैक्टीरियल सेल इज प्रेजेंट. बैक्टीरियल सेल लेंथ दे हैव गिवन 2 to 3 माइक्रोमीटर. सो दिस लेंथ इज 2 to 3 माइक्रोमीटर. ये सेल के अंदर आपको डीएनए फिट करना है. डीएनए लेंथ इज 1100 माइक्रोमीटर. फर्स्ट स्टेप सर्क्यूलराइज, डायमीटर बिकम्स लेस 350. देन लूप्स आर फॉर्म्ड. ओके, लूप्स आर हेल्ड बाय आरएनए कनेक्टर्स. हाउ मेनी लूप्स आर प्रेजेंट इन वन न्यूक्लियोइड? वन न्यूक्लियोइड हैज 40 to 50 लूप्स. द डायमीटर रिड्यूसेस टू 30. देन ईच डोमेन और ईच लूप विल हैव फर्दर लूप्स, दैट इज कॉल्ड सुपर कॉइलिंग. सुपर कॉइलिंग मतलब और कॉइलिंग हो रहा है. एंड नाउ दिस स्ट्रक्चर इज योर न्यूक्लियोइड विच इज 2 माइक्रोमीटर. सो देखो कितना डिटेल में है. और ये तो मैंने सिंगल स्टैंडर्ड दिखाया, इट इज एक्चुअली डबल स्टैंडर्ड. आर यू क्लियर? दीज वैल्यूज आर क्लियर. सो 1100 350 30 2 कॉइल करते गए. नाउ हियर यू नीड टू रिमेंबर, फॉर सुपर कॉइलिंग यू रिक्वायर स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीन्स. एंड प्रोटीन्स जो ये एडिशनल लूप्स फॉर्म करते हैं, दीज प्रोटीन्स आर कॉल्ड एज HU proteins. ओके, हैव यू हर्ड ऑफ हिस्टोन प्रोटीन्स? आई थिंक यू हैव. हिस्टोन प्रोटीन्स आर प्रेजेंट इन मैमेलियन डीएनए. हम लोग का जो डीएनए है वो जो कॉइल करता है वो हिस्टोन प्रोटीन्स के ऊपर कॉइल करता है. सो हिस्टोन प्रोटीन्स आर प्रेजेंट इन मैमेलियन सेल डीएनए टू हेल्प इन कॉइलिंग. वेयर एज इन बैक्टीरियल डीएनए द प्रोटीन्स विच आर प्रेजेंट, ठीक है, ये जो कॉइलिंग होता है वो किसके ऊपर? अभी ये प्रोटीन है, अगर मैं थ्रेड लेता हूं, थ्रेड इसके ऊपर कॉइल करता है, तो ये जो प्रोटीन है डीएनए में उसको बोलते हैं HU प्रोटीन. ओके, सो द फुल फॉर्म इज हिस्टोन लाइक डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन. मतलब हिस्टोन जैसा ही है लेकिन ये बैक्टीरियल सेल में, हिस्टोन रहते हैं मैमेलियन सेल्स के अंदर. क्लियर है? इट इज कॉल्ड HU प्रोटीन. सो ये हेल्प करता है ये कॉइल करने में. There are 2 enzymes which also help in coiling. The name of the first enzyme is DNA gyrase. And the name of the second enzyme is DNA topoisomerase 1. So, ये दोनों enzymes क्या करते हैं? ये coil को पकड़ के रखते हैं. Otherwise, what can happen is this coils can again open up. आप सोचो लूप्स कॉइल्स फॉर्म हुए, वो वापस खुल जाते हैं, वापस ये इसमें बन जाएगा. तो दीज टू एंजाइम्स एंड दीज प्रोटीन प्रिवेंट द ओपनिंग अप और डीकंडेंसेशन ऑफ द न्यूक्लियोइड. दिस इज योर न्यूक्लियोइड. सो हैज एवरीबॉडी अंडरस्टूड हाउ द न्यूक्लियोइड इज फॉर्म, हाउ डीएनए इज पैकेज्ड इन अ प्रोकैरियोटिक सेल? नाउ दिस यू कैन इंसर्ट इनसाइड अ बैक्टीरियम. वेरी सिंपल. सो दिस इज हाउ द बैक्टीरियल DNA so this is how the bacterial DNA undergoes packaging or coiling. ये clear है? Key points to remember क्या क्या है? पहले तो ये सब numbers. Second thing to remember is when the domains or loops are first formed, the loops are held together by RNA connectors. RNA connectors are RNA sequences which hold. Then when the next step is there, when you form the nucleoid, there are super coils formed in each loop and these super coils are formed due to which protein? HU protein. HU protein ke wajah se aur coiling hota hai. Histone like DNA binding protein. Simple. Bacterium ke andar protein kaun sa hai jo coiling mein help karta hai? HU. Mammals ke andar protein kaun sa hai jo coiling mein help karta hai? Histone. Okay? And these 2 enzymes. This is the part. So, first part of today's lecture is over, how DNA is packaged inside a bacterium or how a nucleoid is formed. Ye clear hai? Theek hai? So, this was not there till last year in the syllabus. This is a new thing which has been added. Okay? So, I hope ye clear hai aapko. Ye important hai. Ye 3 important point hai.
और बाकी ये नंबर्स है, इफ यू कैन रिमेम्बर गुड, ठीक है, इट इज इम्पोर्टेंट फॉर नीट स्टूडेंट्स, फॉर थियरी स्टूडेंट्स क्वेश्चंस विल नॉट बी आस्क्ड ऑन दिस, ओके, ठीक है. सो ये है. नाउ वन मोर थिंग आई वॉन्टेड टू शो, इन योर बुक दे हैव एक्चुअली शोन दैट वॉट विल हैपन इफ आई यूज द एंजाइम डीएनएज और आरएनएज, डायग्राम में दिखा है. सो सपोज ओवर ईयर अगर मैं डीएनएज यूज करता हूँ तो डीएनएज क्या करता है, डीएनए को कट करता है, तो डीएनए को कट करेगा तो हमको पूरा डीएनए खुल जाएगा. सिमिलरली ओवर ईयर, सी दिस आरएनए इज ऑल्सो लूप्ड, ये ऐसा स्ट्रेट नहीं है, ये लूप्ड है. सो इफ आई यूज द एंजाइम आरएनएज व्हाट विल हैपन, इट विल कट द आरएनए, वो भी मैं खोल दूंगा पूरा. सो दैट दे हैव शोन इन द डायग्राम, डोंट गेट कंफ्यूज बाय दैट. सी इफ यू एड एएसई दैट मीन्स एंजाइम, प्रोटीएज मतलब एंजाइम विच कट्स प्रोटीन्स, लाइपेज मतलब एंजाइम विच कट्स लिपिड्स, सिमिलरली आरएनएज कट्स आरएनए, डीएनएज कट्स डीएनए. क्लियर है, डन. पैकेजिंग ऑफ डीएनए इन प्रोकैरियोटिक सेल क्लियर है. नाउ वी कम टू द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, वी कम टू द पार्ट विच इज पैकेजिंग ऑफ डीएनए इन अ यूकैरियोटिक सेल. यूकैरियोटिक सेल के अंदर हाउ इज द डीएनए पैकेज, I already told you, in a eukaryotic cell, the length of DNA is 2.2 micrometers. You need to put it inside 10 raised to minus 6 meters ke diameter. Barabar hai? Abhi dekho yahan pe. What is and how is the packaging done? Now, a scientist called R. Korenberg. Theek hai? He suggested that the coiling or packaging of DNA that includes basically three things. Coiling में क्या क्या included है, पहली तो चीज है DNA जो है आपका 2.2 मीटर जितना लंबा, एक सेल के अंदर की बात करो. Then you require proteins which help in coiling which are called as histones. And the third thing you require other type of proteins which are called NHC. Non histone chromosomal protein. So these two proteins will help in coiling of your DNA. So ये जो आपका DNA जो ऐसा straight है, इसको हम लोग धीरे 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 coil करते जाएंगे. And finally, you will form a chromosome. So coiling is going to happen. You are going to fold the DNA and folding is going to be because of histones and non-histone chromosomal proteins. So we are going to learn how DNA is condensed or coiled or packaged in a eukaryotic cell. Now, first of all, you need to know what are histone proteins. Okay. Now, histone proteins, how many histone proteins are present, I will tell you. There are 5 different types of histone proteins. Okay. So, the histone proteins are of the following types. H2A, H2B, H3, H4. And apart from all this, there is one more protein which is a histone protein and it is called as H1. Now I am showing it with a different color. I will tell you why. Okay. So there are 5 different type of histone proteins. H2A, H2B, H3, H4 and the 5th is H1. Okay. ये क्यों अलग कलर से किया मैं बताता हूँ. अभी ये histone proteins के ऊपर आपका DNA wind होगा, coil होगा, so उसका length कम होगा. ठीक है. Now the structure which is formed when the coiling happens, okay, when the DNA starts to coil, at that time, the first structure which is formed is called as a nucleosome, N-U-C-L-E-O-S-O-M-E. Now, what is a nucleosome? See, I am drawing the histone proteins, please pay attention. The histone proteins are spherical, circular. So I am drawing 4 proteins over here. Okay. And there are 4 more proteins iske peeche.
सो आप इमेजिन कर सकते हो, चार मॉलिक्यूल ऊपर चार मॉलिक्यूल नीचे, देखो अभी मैं यहाँ पे कैसे दिखा रहा हूँ ये. सो दिस इज वन बिहाइंड दिस, देर इज वन बिहाइंड दिस, देर इज वन बिहाइंड दिस एंड देर इज वन बिहाइंड दिस. सो देर आर हाउ मेनी मॉलिक्यूल्स, देर आर एट मॉलिक्यूल्स. ठीक है, अभी हम लोग लेबल करते हैं इनको, आपको जैसे लेबल करना है आप कर सकते हो. दिस इज एच टू ए, दिस इज एच टू बी, दिस इज एच थ्री, दिस इज एच फोर. वॉट अबाउट द फोर मॉलिक्यूल्स विच आर बिहाइंड, दे आर ऑल्सो सेम. सो एच टू ए एच टू ए, एच टू बी एच टू बी, एच थ्री एच थ्री, एच फोर एच फोर. दिस स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज एन ऑक्टामर. वॉट इज ऑक्टा? ऑक्टा इज एट. So, eight histone proteins which are attached together, they are called as an octamer. Okay? So, histone octamer means that it is having two sets of each of these proteins. Which proteins? H2A, H2B, H3, H4. Now, around this octamer is wrapped your DNA. अभी आपका DNA जो है वो इसके ऊपर रैप होने वाला है. ठीक है, नाउ हाउ इज द रैपिंग गोइंग टू हैपन और हाउ इज द कॉइलिंग गोइंग टू हैपन. दिस डीएनए, ये आपका डीएनए यहां से आया, रैप किया. ठीक है, यहां से आया, रैप किया. इधर एक लूज एंड है, इधर एक लूज एंड है. आपको ये समझ रहा है? इमेजिन करो कि ये आपका हिस्टोन प्रोटीन है और इसके अराउंड मैं डीएनए को रैप कर रहा हूं. सो दिस इज योर डीएनए, आई एम रैपिंग इट. ओके, एंड दिस डीएनए इज सराउंडिंग योर ऑक्टामर. नाउ मेनी थिंग्स टू रिमेंबर. फर्स्ट ऑफ ऑल, दिस एंटायर स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज अ न्यूक्लियोसोम. सो व्हाट थिंग्स आर प्रेजेंट इनसाइड अ न्यूक्लियोसोम? एट हिस्टोन प्रोटीन्स. विच आर दे? H2A, H2B, H3, H4 multiplied by 2, octamer surrounded by a DNA. Now ये जितना DNA है यहां पे, from here till here, total the amount of turns which are occurring are 1 3/4 turns. मतलब एक पूरा 360 degree turn मार रहा है और दूसरा 3/4 turn मार के release हो रहा है. समझ रहे हो? सो दिस इज गिवन. सो एक पूरा 100% सर्कल टर्न मारता है डीएनए, दूसरा 75% मार के निकल जाता है. इतना अमाउंट का टर्न जाता है. नाउ यू नीड टू शो व्हाट इज द लेंथ ऑफ डीएनए. नाउ हाउ विल यू राइट द लेंथ ऑफ द डीएनए? इफ यू रिमेंबर, वी शो द डीएनए लाइक दिस. यहां पे बेस ए है तो यहां पे टी है, इधर जी है तो इधर सी है, अगेन ए टी सी जी, सो ऑन एंड सो फोर्थ. Now if I consider this pair, this is called as one base pair. इसको लिखते हैं BP, क्योंकि pair है, दो है, nitrogen bases है. If I consider these four, तो इनको बोलते हैं two base pairs, three, four. तो ये diagram में कितने base pairs दिखा है? एक, दो, तीन, चार, four base pairs. So if I say, what is the length of this segment of DNA? Then the answer is, the length is four base pairs, क्योंकि चार bases है. How many base pairs are present on this 1 3/4 turn? Total number of base pairs present over here, मतलब इधर से start हुआ और इधर खत्म हो रहा है, तो total 200 base pairs, मतलब 200 pairings है. A, T, G, C, ये A और T एक pair है, ऐसे 200 और pair है यहां से लेके यहां तक. So this question can be asked. See, बहुत सारा theory है, many numbers to remember. So this is more of a theoretical topic. Okay, so how many base pairs of DNA are present in one nucleosome? 200 base pairs. Matlab, in short, agar idhar A dikhata hu, idhar T, idhar G, idhar C, aise kitne pairs rahenge? 200 pair rahenge. Pair mein do rahenge, complementary base pair, ek purine ek pyrimidine. Clear hai ye? Samajh rahe ho ye? But if you see in the diagram, this DNA is free. Similarly, this DNA is free. Free मतलब वो nucleosome को attach नहीं है, octamer को attach नहीं है. ये end खाली है, ये end खाली है. So, if I remove these ends,
एंड आई ओनली कंसिडर द एंड विच इज अटैच टू द न्यूक्लियोसोम, मतलब ऑक्टामर को जितना डीएनए अटैच है तो दैट इज ओनली 146 बेस पेयर्स. आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. टोटल ये पूरे स्ट्रक्चर में कितने बेस पेयर्स है डीएनए के, 200 है. पर उसमें मैं ये फ्री एंड भी काउंट कर रहा हूँ, ये बीच वाला फ्री भी काउंट कर रहा हूँ, लेकिन द डीएनए विच इज अटैच टू द हिस्टोन्स वो कितना लंबा है, 146 है. आर यू क्लियर? ठीक है, दिस इज नॉट एक्सप्लेन इन योर बुक. आपके बुक में ये दोनों फिगर्स दिए, तो आप सोचोगे दो अलग अलग क्यों है. वेन यू एड 54 मोर बेस पेयर्स विच आर फ्री डीएनए, दैट मेक्स इट टोटल 200. आप समझ रहे हो? ठीक है, नाउ दिस सेम स्ट्रक्चर आई कैन शो यू इन अ सिंप्लीफाइड फॉर्म. सो ये क्लियर है, ये पूरा कितना हो गया, 200 बेस पेयर्स. 146 बेस पेयर्स मतलब डीएनए अटैच्ड टू हिस्टोन, वो उसका लेंथ. सो यू कैन ऑलवेज राइट डाउन द लेंथ ऑफ डीएनए इन टर्म्स ऑफ बेस पेयर्स. यू कैन ऑल्सो राइट इट इन नैनोमीटर और एंगस्ट्रॉम, बट दिस इज ऑल्सो वन मोर वे. अगर आप बेस पेयर बोलते हो तो आपको समझ जाएगा इतना लंबा है. नाउ दिस सेम डायग्राम इफ आई वॉन्ट टू शो, आई कैन ऑल्सो शो इट लाइक दिस. अभी ये तो मैंने मैग्निफाई करके निकाला है. आपका पहले डीएनए था, लेट मी टेक अ ब्लू कलर पेन. सो अर्लियर योर डीएनए वॉज लाइक दिस. Then what did you do? You started folding it. Oh, I'm sorry. I should have used the red pen only because DNA is red. So, this is your DNA. Then you begin to fold the DNA. So, what is going to happen? Fold over here. Fold over here. So, this is the original DNA. The length will decrease because you are folding. And fold ke andar kya rahenge? Aapke ye char histone, uske piche aur char. Similarly, char histone and behind them more four. Are you understanding? This part is called as a nucleosome. This part is called as a nucleosome. And two nucleosomes are connected by DNA. आप समझ रहे हो coiling? अभी और इसको coiling हुआ. देखो ये बहुत simple है. If you need to understand, take a thread, एक knot बांधो, वो knot एक nucleosome है. दूसरा knot बांधो, दूसरा nucleosome. फिर आप जब और करोगे नॉट, तो ये सब भी एक नॉट बना के और एक बड़ा स्ट्रक्चर बनेगा. सेम थिंग इज हैपनिंग विद डीएनए. सो दिस स्ट्रक्चर को मैं मैग्निफाई करके इधर दिखा रहा हूं. नाउ इज दिस क्लियर? सो दिस स्ट्रक्चर न्यूक्लियोसोम इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ बीड्स ऑन स्ट्रिंग स्ट्रक्चर. बीड्स मतलब पता है आपको, मोती. स्ट्रिंग के ऊपर मोती लगाए ऐसे लगता है. ये देखो ना, ऐसे ही लग रहा है ना, एक स्ट्रिंग है उसके ऊपर बीड्स लगाए हुए. ओके, सो द स्ट्रक्चर लुक्स लाइक दैट. सो इट इज गिवन एज बीड्स ऑन स्ट्रिंग. इट इज द न्यूक्लियोसोम मॉडल. ईच न्यूक्लियोसोम के अंदर क्या क्या अभी क्लियर है. सो अगेन वंस मोर, 8 हिस्टोन प्रोटीन्स, H2A, H2B, H3, H4 मल्टीप्लाइड बाय 2. हाउ मच डीएनए इज प्रेजेंट इन वन न्यूक्लियोसोम, टोटल 200 बेस पेयर्स. बट हाउ मच इज एक्चुअली अटैच टू ऑक्टामर, 146 बेस पेयर्स. अभी आप पूछोगे H1 हिस्टोन किधर है, ये फ्री एंड्स दिख रहे दो. सो आई विल डू वन थिंग, आई विल डू दिस लाइक दिस. ये रैप है. दिस फ्री एंड्स आर कनेक्टेड बाय वन मोर प्रोटीन. सो ये फ्री एंड और ये फ्री एंड है, उसको अटैच्ड है आपका और एक प्रोटीन. और ये जो प्रोटीन है इसको हम लोग बोलते हैं H1. आर यू अंडरस्टैंडिंग? So the free ends are connected by the protein which is called as H1 protein. So one nucleosome which is having two free ends of DNA, they are attached by a protein which is H1, and this is your nucleosome. So nucleosome ke andar H1 bhi hai, H2A bhi hai, H2B bhi hai, H3 bhi hai, H4 bhi hai. Ye single hai, ye baki char hai wo multiplied by 2 hai. Is this clear? ये समझ रहे आपको, क्लियर है ये? ठीक है, सो आपके बुक में ये दिया. नेक्स्ट थिंग विच इज गिवन इन योर बुक इज वेन दिस इज वन न्यूक्लियोसोम. ऐसे अगर 6 न्यूक्लियोसोम फॉर्म होते हैं और वो 6 न्यूक्लियोसोम एक के ऊपर एक कंडेंस होता है, मतलब सी आई एम कीपिंग दिस डायग्राम एज इट इज, आई एम चेंजिंग द डायग्राम ओवर हियर.
Now imagine the condensation is so much that your DNA is over here, and because of the constant folding or looping, imagine as this is one nucleosome, this is another nucleosome, this is another nucleosome, another, another and another. और हर एक के अंदर मैं histones दिखा रहा हूँ, तो आपको confusion ना हो. How many nucleosomes have I shown in this diagram? I have shown 6 nucleosomes. Correct? ये 1, ये 2, 3, 4, 5, 6. Continuous अगर मैं folding करते जाऊंगा तो वो सब fold हो जाएंगे. Now this structure which is formed when you take 6 nucleosomes and coil on each other, this structure is called as a solenoid. Because you want to continuously fold the DNA. You want to fit a 2.2 meter long DNA inside a very very small nucleus. तो folding करोगे तो diameter तो बढ़ेगा ही, लेकिन length कम होगा. एंड में एक डायग्राम अलग से मैं दिखाऊंगा उसके लिए. सो नाउ व्हेन यू हैव अर्लियर व्हाट वाज द सिनेरियो, अर्लियर द सिनेरियो वाज लाइक दिस, डीएनए करेक्ट, देन वन न्यूक्लियोसोम, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, सो ऑन एंड सो फोर्थ. व्हेन यू कीप ऑन फोल्डिंग, ये नॉट्स की वजह से ये नजदीक आके ये एक साथ आ जाएंगे और इनके ऊपर इनका जो डीएनए फोल्डेड रहेगा वो तो रहेगा ही, ये पूरा डीएनए जो है वो. एंड दिस स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज अ सोलेनोइड. सो यू आर कंटिन्यूअसली फोल्डिंग. नाउ यू नीड टू रिमेंबर द डायमीटर ऑफ द सोलेनोइड. दिस डायमीटर इज अप्रोक्सीमेटली 30 नैनोमीटर्स और 300 एंगस्ट्रॉम. ठीक है, इफ यू वांट टू कन्वर्ट नैनोमीटर इनटू एंगस्ट्रॉम मल्टीप्लाई बाय 10. एंड दूसरी बात, इसको लोग आर्मस्ट्रॉन्ग बोलते हैं, ये नील आर्मस्ट्रॉन्ग नहीं है, दिस इज कॉल्ड एंगस्ट्रॉन्ग, ANGSTROM. ओके, सो दिस, नाउ यू विल आस्क कि अगर आपने सोलेनोइड का डायमीटर दिया है तो न्यूक्लियोसोम का भी डायमीटर दे दो, इसका कितना है? नॉट गिवन इन द बुक, बट डायमीटर ऑफ द न्यूक्लियोसोम इज 10 नैनोमीटर्स, सो इट बिकम्स 100 एंगस्ट्रॉन्ग. इफ यू वॉन्ट टू स्टिल गो बैक, ये तो पहले ऐसे है, पहले तो आपका डीएनए प्लेन था, तो डायमीटर ऑफ द डीएनए इज व्हाट? डायमीटर ऑफ द डीएनए इज 2 नैनोमीटर, सो दैट इज 20 एंगस्ट्रॉम. सो आपको समझ रहा है, डायमीटर बढ़ते जा रहा है, थिकनेस बढ़ते जा रहा है. पहले डीएनए ओपन अप था, लेंथ ज्यादा था, लेकिन डायमीटर कम था, 2. देन व्हेन यू स्टार्टेड कॉइलिंग यू फॉर्म न्यूक्लियोसोम्स. न्यूक्लियोसोम का डायमीटर कितना है? 10 नैनोमीटर्स. फिर आपने और कॉइल किया, न्यूक्लियोसोम का भी डीएनए का लेंथ कम हो गया लेकिन डायमीटर बढ़ गया 30. नेक्स्ट, व्हेन यू स्टिल कॉइल, अभी इमेजिन करो आपका ये एक सोलेनोइड है, समझ रहे हो क्या आप? ये आपका एक सोलेनोइड है, आप और कॉइल करोगे, अभी इमेजिन करो, देखो ये कैसे आ रहा है, ऐसे इधर और एक सोलेनोइड होगा, उसके अंदर 6 न्यूक्लियोसोम रहेंगे. सो 6 न्यूक्लियोसोम्स टुगेदर आर कॉल्ड वन सोलेनोइड. नाउ जस्ट इमेजिन मेनी सच सोलेनोइड्स आर कॉइल्ड ऑन टॉप ऑफ इच अदर. देखो कितना कॉइलिंग हो रहा है. व्हेन मेनी सोलेनोइड्स कॉइल ऑन टॉप ऑफ इच अदर, देन दिस स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज क्रोमैटिन. अभी याद आया, डीएनए कंडेंसेस इनटू क्रोमैटिन, पर बीच में स्टेप्स कौन से हैं? डीएनए कंडेंसेस इनटू न्यूक्लियोसोम, न्यूक्लियोसोम कंडेंसेस इनटू सोलेनोइड, सोलेनोइड कंडेंसेस इनटू क्रोमैटिन. Still you are condensing. Okay. By the way, chromatin thickness is, solenoid was 30 nanometers, chromatin diameter is 120 nanometers approximately. It is between 120 to 300 nanometers. Okay. Chromatin you will further coil, the diameter will increase and chromatin will form something which is called as chromatid. Chromatid matlab aapka chromosome ka half. ये आपका क्रोमोसोम है, ये हाफ जो है वो क्रोमैटिड है. सो क्रोमैटिड डायमीटर इज 700 नैनोमीटर्स. देखो आप डायमीटर बढ़ा रहे हो लेकिन लेंथ कम हो रहा है डीएनए का, उतना वो कॉइल हो रहा है. एंड फाइनली क्रोमैटिड विल कंडेंस इनटू लास्ट पार्ट विच इज कॉल्ड क्रोमोसोम. अभी कॉमन सेंस है, अगर ये 700 नैनोमीटर्स डायमीटर है तो ये भी उतना होगा, दोनों मिला के डायमीटर कितना होगा? 1400 नैनोमीटर्स.
This is how DNA is coiled in mammals or in a eukaryotic cell. Are you understanding? Okay. Now, what is given in the book? First of all, everything which I have explained up till here, they have given. So, histone proteins, H1 they have explained, 200 base pairs explained, 146 base pairs they have given. How many turns of DNA in one nucleosome? 1 3/4 turn. मतलब एक पूरा 100% सर्कल टर्न, दूसरा 75% टर्न, ठीक है? Then they have explained 6 such nucleosomes combined together form solenoid. They have also given the diameter of solenoid 30 nanometers, 300 angstrom. Then they have said that solenoid condenses or coils to form chromatin. Diameter नहीं दिया, मैं आपको बता रहा हूँ कितना है, 120 to 300 nanometers. Chromatin further coils directly in the book. They have given chromosome, no. क्रोमैटिन फर्स्ट कंडेंसेस इनटू क्रोमैटिड, देन क्रोमैटिड कंडेंसेस इनटू क्रोमोसोम. तो मैं आपको एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, मैंने आपको सबके डायमीटर्स भी बता दिए जो सब आपके बुक में नहीं दिए. सो सबसे पहले डीएनए लॉन्गेस्ट, इफ यू वांट वी कैन शो द कंपैरेटिव डायग्राम. सो आई विल डू वन थिंग, आई विल रब दिस ऑफ, ठीक है? सो आपको इजी पड़े वो. Now let us have a look at the comparative structure. Okay, again the same thing. First step is there is no coiling. You have DNA. DNA is there. I am just going to write down the diameter. Ye length hai. Diameter is how much? 2 nanometer. All this is not given in the book, par main aapko sikha raha hu. 20 angstrom. Next step kya hone wala hai? Second step was nucleosome. So in nucleosome what is going to happen? Histone proteins. So histone proteins ke wajah se DNA ka length kam ho jayega. Barabar hai. And over here you will get these nucleosomes. Correct? What will be the diameter of nucleosome? How much? 10 nanometer. Not given in the book. Multiply by 10 ke angstrom mein aapko aa jayega answer. Third, to ye main coiling dikha raha hu aapko, kaise coiling ho raha hai या फिर पैकेजिंग हो रहा है. नाउ व्हेन यू कॉइल इट फर्दर, द लेंथ विल डिक्रीज. हियर यू विल हैव बिगर स्ट्रक्चर्स. ईच स्ट्रक्चर हियर इज कॉल्ड एज व्हाट? सोलेनॉइड. ईच सोलेनॉइड इज हाउ मेनी न्यूक्लियोसोम्स? 6. सो थर्ड इज सोलेनॉइड स्टेज. डायमीटर ऑफ सोलेनॉइड इज हाउ मच? 30 nanometers. This is given in the book, 300 angstrom. Next stage, if you condense it further, the length will decrease. आपको समझ रहे हैं, मैं DNA का length कम करते जा रहा हूँ, उसका thickness बढ़ाते जा रहा हूँ. Next step is what? After solenoid, chromatin. So this is your chromatin stage. ये है आपका chromatin. Chromatin. If you want, I can show it like this. This is very very short, but there are lot of solenoids which are attached to each other. ठीक है? So आपको चाहिए तो ये थोड़ा बढ़ा देता हूँ. This I will increase and this I will keep like this. This is your chromatin. What is the diameter of chromatin? I told you around 120 to 300 nanometers. Diameter is this. And next is what? Number 5 is your chromatid, which is not given in the book, but I am telling you that. So chromatid will be like this. Now I am not showing this because wo bahut bich mein ho jayega. This thickness is how much? 700 nanometers. And the last step is what? Chromatid will condense into क्रोमोसोम. ठीक है, आई फॉरगॉट टू रिड्यूस द लेंथ. सो दिस इज योर क्रोमैटिड एंड योर क्रोमोसोम विल बिकम इवन शॉर्टर. दिस इज योर क्रोमोसोम. हो गया एक क्रोमैटिड दूसरा. अभी देखो इसका लेंथ कितना है. ऑब्वियसली ये और भी छोटा होगा, मैं डायग्राम दिखा रहा हूं, सो आई एम नॉट शोइंग इट परफेक्टली. दिस इज क्रोमोसोम. व्हाट विल बी द डायमीटर? 1400 नैनोमीटर. Length will be very very small, so it will easily fit in 10 raised to minus 6 meter wale nucleus mein.
आर यू क्लियर? ये क्लियर है, ये आपको याद रखना है. प्लीज रिमेम्बर न्यूक्लियोसोम, न्यूक्लियोसोम स्ट्रक्चर इज बीड्स ऑन स्ट्रिंग, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. H2A, H2B, H3, H4, H1, 200 बेस पेयर्स, 146 बेस पेयर्स, ओके, 1 and 3/4 ton. क्वेश्चंस आर आस्क्ड ऑन न्यूक्लियोसोम बीड्स ऑन स्ट्रिंग मॉडल. अगर क्वेश्चन पूछा, राइट अ नोट ऑन बीड्स ऑन स्ट्रिंग मॉडल, मतलब आपको किसके बारे में पूछ रहे हैं? न्यूक्लियोसोम के बारे में. ये क्लियर है? ये पैकेजिंग समझा, कैसे डीएनए क्रोमोसोम की तरह पैक होता है. क्रोमोसोम कहां पे रहते हैं? ये क्रोमोसोम कहां पे रहेगा? दिस क्रोमोसोम विल बी प्रेजेंट इन योर सेल, सेल के अंदर रहेगा न्यूक्लियस, बराबर है? और ये न्यूक्लियस के अंदर रहेंगे आपके क्रोमोसोम्स. हो गया, क्लियर है? ये समझा, पैकेजिंग क्लियर है? बुक में से प्लीज पढ़ लेना, ठीक है? सो इन योर बुक दे हैव गिवन सोलेनोइड के मेजरमेंट्स, दे हैव नॉट गिवन क्रोमेटिड, दे हैव नॉट गिवन क्रोमोसोम के मेजरमेंट. सब मेजरमेंट डायमीटर मैंने इधर लिख दिए, क्वेश्चंस आते हैं नीट में, इसलिए मैंने सबके डायमीटर्स लिख दिए. क्लियर है? सो कंडेंसिंग ओपनड अप डीएनए, सो वी लर्न दिस डीएनए क्रोमेटिन क्रोमोसोम. बीच के स्टेप्स नहीं पढ़ते अभी, समझा? डीएनए फुल्ली डीकंडेंस, स्लाइटली कंडेंसेशन न्यूक्लियोसोम, मोर कंडेंसेशन सोलेनोइड, मोर कंडेंसेशन क्रोमेटिन, सो सुपर कॉइलिंग हो रहा है, इवन मोर क्रोमेटिड, एंड फाइनली द मोस्ट कंडेंस्ड फॉर्म ऑफ डीएनए इज कॉल्ड एज क्रोमोसोम. डन, क्लियर? ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था कि हिस्टोन प्रोटीन्स तो है, ये सब तो ये फॉर्म हो रहा है हिस्टोन प्रोटीन्स की वजह से, इधर हिस्टोन है ना, H2, H2B. बट वेन क्रोमेटिन इज फॉर्म, तो इससे आगे कॉइलिंग करने के लिए आपको और स्पेशल टाइप के प्रोटीन्स लगते हैं. ओके, सो आफ्टर क्रोमैटिन इज फॉर्म्ड, क्रोमैटिन गेट्स फर्दर कॉइल्ड और कंडेंस्ड टू फॉर्म क्रोमैटिड, एंड फॉर दैट यू रिक्वायर प्रोटीन्स विच आर कॉल्ड एज एनएचसी प्रोटीन्स. एनएचसी प्रोटीन्स आर कॉल्ड एज नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन्स. समझ रहे हो ये? ठीक है, तो नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन्स आर द प्रोटीन्स विच आर यूज फॉर कंडेंसेशन ऑफ क्रोमैटिन इनटू क्रोमैटिड एंड क्रोमोसोम, क्योंकि इससे आगे और कंडेंसेशन हिस्टोन्स नहीं कर सकते, तो तब आपको काम आता है ये. तो ये सुपर कॉइलिंग में हेल्प कर रहा है. सुपर कॉइल मतलब ऑलरेडी इतना कंडेंसेशन हो गया, आपको और कंडेंस करना है, तो उसके लिए आपको लगेंगे एनएचसी. क्लियर है? हो गया सब? सो आपने ऑक्टामर पढ़ लिया, आपने हिस्टोन्स पढ़ लिया, आपने एनएचसी पढ़ लिए, नॉन हिस्टोन क्रोमोसोमल प्रोटीन. क्रोमोसोम के अंदर हिस्टोन जोड़ के बाकी प्रोटीन्स है विच आर हेल्पिंग इन कॉइलिंग. नाउ देर आर टू मोर थिंग्स गिवन इन द बुक विच आई फॉरगॉट टू टेल, बट द लेक्चर इज स्टिल गोइंग ऑन, सो आई विल एक्सप्लेन. हिस्टोन प्रोटीन्स H2A, H2B, H3, H4 and H1, these are all positively charged proteins. Positively charged protein matlab you know proteins are made up of amino acids, and each histone is made up of two amino acids. One of them is lysine. Okay, so I will, should I rub this off? Yahan pe rub kar deta hu. Do amino acids hai, ek hai lysine jisko short form hai LYS, aur second hai arginine which is ARG. Now these are both positively charged amino acids. Lysine and arginine are amino acids. There are total 20 amino acids. ये दोनों positively charged amino acids है, और ये amino acids आपको पता है amino acids will form proteins. So your histone proteins which are formed in nucleus, solenoid, chromatin, they are made up of these amino acids. So your histone proteins are positively charged. अभी common sense है, अगर ये histones यहाँ पे जो है वो positively charged है, तो डीएनए अगर उस पर अटैच होने वाला है तो डीएनए का चार्ज क्या रहेगा? नेगेटिव. अपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट ईच अदर, सो यू नीड टू रिमेम्बर दैट डीएनए इज ऑलवेज नेगेटिवली चार्ज. हिस्टोन प्रोटीन्स आर ऑलवेज पॉजिटिवली चार्ज, एंड दैट इज व्हाई वो लूप होता है डीएनए. आप बोलोगे अट्रैक्शन कैसे होता है डीएनए और हिस्टोन्स के बीच में? अपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट ईच अदर, सेम चार्जेस रिपेल ईच अदर. ये दोनों अमाइनो एसिड हिस्टोन्स में रहते हैं. एनएचसी के बारे में कुछ दिया नहीं है, सो वी विल लीव इट एट दैट. सो दैट इज अवर लेक्चर फॉर टुडे. ओके, सो वी हैव कंप्लीटेड पैकेजिंग ऑफ डीएनए इन प्रोकैरियोटिक सेल. क्या क्या था? 1100, 350, 30 एंड 2, बराबर है? आरएनए कनेक्टर्स थे. सुपर कॉइलिंग के वक्त आपको क्या लगा था?
HU proteins like the histone like DNA binding proteins, DNA topoisomerase, DNA chirase, that was in prokaryotes. In eukaryotes, two proteins, histones, non-histone chromosomal proteins. Stages I have written over here, diameters I have shown, and this was shown by Korenberg. Okay? Is this clear? Have you understood? So we have finished with the topic. Okay? Questions you have, वो मैं आपको मैसेज करके दे देता हूँ, बिकॉज आई थिंक द रिकॉर्डिंग टाइम विल गेट ओवर सून, सो वीडियो कट हो जाएगा. सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड. टुमारो वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद क्रोमैटिन, यू क्रोमैटिन, हेट्रोक्रोमैटिन, एंड देन वी आर गोइंग टू स्टार्ट रेप्लिकेशन. ओके, सो इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस, प्लीज पिंग मी, प्लीज लेट मी नो, यू कैन कॉल मी, मैसेज मी, एंड थैंक्स अगेन. ओके.